तुम लकी हो जो इस जानवर की आवाज सुनोगे, क्योंकि यारों ये जानवर 10,000 साल पहले इस दुनिया से विलुप्त हो गया था। लेकिन यारों हमारे जुगाड़ू साइंटिस्ट ने इसे फिर से जिंदा कर दिया है, जो काफी शॉकिंग बात है। तो ये एक भेड़िया की स्पीसीज है जो 10,000 साल पहले विलुप्त हो गया था, लेकिन कोलोसल बायो साइंटिस्ट के साइंटिस्ट ने इसे फिर से जिंदा कर दिया। वैज्ञानिकों ने सबसे पहले इस विलुप्त हुए डायर वुल्फ की एक पुरानी खोपड़ी से डीएनए पकड़ा। उसके बाद डायर वुल्फ का एक पूरा जेनेटिक ब्लूप्रिंट बनाया। इसके बाद उन्होंने मौजूदा ग्रे वुल्फ का डीएनए पकड़ा और उसे डिट्टो डायर वुल्फ के डीएनए से मैच कर दिया, और फिर सरोगेट प्रोसेस के जरिए ग्रे वुल्फ्स या फिर डॉग से ये 3 डायर वुल्फ्स पप्स पैदा किए। ये सच में साइंस और कुदरत का एक करिश्मा है।